रो या हंसू तेरी हरकत पे या फिर तेरी तारीफ करूं। मेरे दिल से तू ऐसे खेल गया, अब जी ना सकूं मर भी ना सकूं। तेरी जहर I am Manmeet. I am Harmeet, and we are the Meet Road. And you're listening to 9XM Soundcast. Make sure that you guys subscribe and listen to our episode. Wafa na rasai, tujhe har jaye. Wafa na rasai, tujhe har jaye. Hey guys, you're watching the video of your favorite music podcast, 9XM Soundcast, with me, Eva Bhatt. Let me thank my wardrobe and accessories partner, Kiayo, the pride of Kutch. Make sure that you subscribe to this podcast, available on all leading audio streaming platforms, such as the Epilog Media website, Spotify, Apple Podcasts, wherever else you guys enjoy podcasts. They know the pulse of their audience. They have made the nation, the world groove on their Punjabi club hits. But their heart and soul lies in creating melodies like Baghi's Chum Chum or reprising a 90s classic like Wafa Na Ras Aayi. We have the multi-talented duo of Meet Brothers, Manmeet and Harmeet Singh, with us on the podcast. A very hearty welcome, both of you. Thank you, Eva. Thank you so much. Wow, that was such a good welcome speech, because बहुत कम लोग हमें इतने अच्छे से जानते हैं जैसे आपने हमारा introduction दिया कि we have our heart and soul lies in the romantic melodies and the ballads. Yeah, that is actually true. People think that we are full on party people, baby doll, chitiya kalai, या high heels, but we have this deeper side, which is the romance, Wafa Na Ras Aayi जैसे का. The thing is, we have grown up to 90s music. And we try to blend, voices like Jubin Nautiyal, who's a very current, contemporary, modern voice texture with some bass lines. So, aajkal kya tha, mishran ka samay chal raha hai, bhai. Is waqt, even if you go to any kind of restaurant, you get Indian food also, you get Pan-Asian also, you get continental also. So, wahi dunya aa gayi hai ki 90s ko relive karna hai. और 90s का म्यूजिक हमारे अंदर बसा हुआ है, हमारी रगों में, उसमें हम बड़े हुए हैं, बट उसको नया तड़का दिया है. बिल्कुल. दिस वाज टी सीरीज के भूषण कुमार जी का विजन था है, व्हिच बिकॉज़ ऑफ व्हिच टुडे वी हैव दिस सॉन्ग. व्हाट हैपेंस इज दैट एवरी सॉन्ग हैज अ सोल, एंड जो ऑलरेडी चीज आके हिट हो चुकी है उसके अंदर सोल होता ही है. बिल्कुल. व्हाट वन नीड्स टू डू इज दैट यू नीड टू टेक दैट सोल एंड ड्वेल ऑन इट, नॉट दैट यू पुट अनदर सोल इन दैट सोल, इट विल नेवर वर्क. And we are original composers. हमारी जितनी हमारा 95% जो music hit है वो पूरा 100% original है. बिल्कुल. ये हम कुछ कुछ जो recreations करते हैं, because I think T-Series as a company understand that probably people like the sound of the new sound and a new version or a new take of something from the old song. तो इसमें से हम कोई एक आध कोई चीज जो हमको बहुत अच्छी लगती है हम वो लेते हैं. इसमें Wafa Na Ras Aayi का जो part है वो बहुत अच्छा था. उसके अलावा पूरा गाना फ्रॉम म्यूजिक पीसेस टू लिरिक्स टू एवरीथिंग इज ब्रांड न्यू. तो वही वाली बात होती है कि आपको जबरदस्ती की कलाकारी दिखाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है. आपके अपने जो गाने होते हैं ओरिजिनल होते हैं वो आपकी कलाकारी ही होती है. जी बिल्कुल. और जो किसी और का गाना है आपने उसको लेके दोबारा बनाया किसी और के लिए, तो उसको उसको वैसे रखना पड़ेगा जैसा जैसा वो है. सोल तो उसका चेंज नहीं कर सकते, आप उसमें नई चीजें कर सकते हैं. But you can't kill that soul by trying to put a new soul in it. It'll never work. हमने ऐसे और भी गाने बनाए थे. हमने High Heels बनाया था. वो already Honey Singh का एक hit था. हमने उसमें से कुछ भी नहीं लिया. सिर्फ वो जो एक music piece था वो लिया था. पूरा गाना नया था. बल्कि you know that original High Heels जो गाना था, उसमें High Heels एक rap में एक जगह आता था. High Heels गाने में कहीं किसी ने गाया नहीं था, कोई tone ही नहीं था उसमें. सिर्फ Honey के rap में एक जगह आता था. हमने तो फिर उस चीज को अच्छे से उसको use किया कि High Heels ते नच्चे ता तू बड़ी जच्चे. उसको यूज किया तो एक फ्रेश गाना बन गया. बिल्कुल. सो फर्दर टॉकिंग अबाउट Wafa Na Ras Aayi, टेल मी अबाउट यू नो योर मेमोरीज अटैच्ड टू द 90s एंड यू नो द मेलोडीज दैट यू हैव हर्ड एंड द इन्फ्लुएंसेस, द म्यूजिकल इन्फ्लुएंसेस, द आर्टिस्ट्स हु हैव ऑलवेज इंस्पायर्ड यू. आई थिंक 90s
was a beautiful era as far as the Indian music scene is concerned. When we heard one of the best melodies, and हमारे लिए तो वो retro है क्योंकि हम तब school में थे, college में थे, जो from Nadeem Shravan to Anand Milan to Jatin Lalit, all these people, Anu Malik of course, ये एक अलग melodies और एक बहुत ही Indian rich melodies लेके आए थे लोग, और वो music ऐसा था कि वो हम लोग के साथ कहीं ना कहीं आज भी जिंदा है और वो निकल के आता ही है. सो 90s का जब भी हम वो टाइम याद करते हैं, हम ग्वालियर के हैं दोनों, हरमीत और मैं, हम ग्वालियर में उस वक्त दो चार दुकानें ही होती थी जहाँ पे म्यूजिक की कैसेट्स मिलती थी, और वो बाड़ा करके एक जगह है जो मेन मार्केट एरिया है, तो हम लोग जाते थे और क्योंकि वो लिमिटेड कैसेट्स आती थी तो पहले जाके बुक करके आ जाते थे कि अब ये नई पिक्चर आ रही है ये नदीम श्रवण की, तो ये वाला जो एल्बम है ये आप हमारे लिए एक एक अभी बुक कर दीजिए. पहले ही पैसे दे आते थे, 20 रुपए की कैसेट आती थी, 20 रुपए पहले ही दे आते थे हम. और वो टाइम था म्यूजिक का. अभी तो क्या हो गया है कि म्यूजिक इतना इजीली अवेलेबल हो गया है कि ऑन योर फोन इट्स चीपर देन वाटर, यू नो, आपने एक एक कोई ऐप का पैसा दिया और दुनिया जहान का म्यूजिक आपके पास आ गया. सो उस वक्त तो एक एक एल्बम के 8 गाने सुनने के लिए आपको उस जमाने में 25-30 रुपए देने पड़ते थे. तो ऑब्वियसली टाइम्स हैव चेंज्ड एंड पर म्यूजिक ज्यादा भी सुना जा रहा है, वैरायटी सुनी जा रही है. उस वक्त क्या होता था कि एक घर में एक टेप रिकॉर्डर होता था तो सब लोग मिलके एक गाना सुनते थे, पूरी फैमिली, 7 लोगों की 6 लोगों की 8 लोगों की फैमिली पूरे सुबह से शाम एक ही गाना सुन रही है. अभी 8 लोग 8 अलग गाने सुन रहे हैं बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी. सो म्यूजिक वैरायटी बढ़ गई. What a lovely point. Wow. Nobody has, you know, actually made this point. Wow. Lovely. Wow. So let's talk more about, you know, your childhood in Gwalior. You know, you guys belong to such a rich place. So tell me more about, you know, your childhood and your musical influences again, because both of you have had no formal training as such in music. So how did, you know, music really happen in your life, or say, you know, this love for performing arts happen, something like that? I think one of the key things to, you know, pursue a career in any profession, especially music, is passion. The hunger and passion, and you should enjoy it. So Manmeet and me, by God's grace, there were two key things. Jo hamari kehte na jad thi, jo root thi, that was our parents. My father used to love singing, and my mom still used to love hearing. So ek ko gaane ka shauk tha aur ek ko sunne ka shauk tha, aur pure time music chalta rehta. So that was our formal education. And besides that, we were born in a certain way. It's called God's blessing. So parents ki blessing thi aur ek God ki blessing thi. Because of which today who we are, we used to love playing Antakshini. हम लोग school college में बहुत famous थे. हमारा नाम Antakshini Singh पड़ गया था, you know, Harmeet Singh and Manmeet Singh की जगह. So वहाँ गाते गाते और we started getting famous in school and college, and that's when we realized कि we have a gift where we both could beat anyone in Antakshini. And masti mein karte when we came to Bombay and we started winning all the competitions, that's when Manmeet and me decided ki yaar ye to jo itna hum log successful ho rahe hain masti mein, why don't we convert it into profession and revenues. To ye hamari ek Gwalior se ki journey thi, aur Gwalior mein music bahut bada bahut mahatva rakhta hai music, because Tansen Gwalior ke the aur to Gwalior gharana bhi bahut famous hai. To wo do ek aur do reasons the, plus hamara सिंधिया स्कूल है जहाँ पे हम लोग पढ़ाई करी थी, वहाँ पे सिंधिया स्कूल में भी म्यूजिक टीचर थे हमारे चैटर्जी और मिस शिंदे, वो भी हमें बहुत प्रमोट करते थे. तो कहते हैं ना कायनात चारों तरफ से हमें प्रमोट कर रही थी और हमें हमें म्यूजिशियन बना दिया कायनात ने. या बिल्कुल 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 सही कहा. एंड वाओ beautiful. Let's also you know go back to your initial days when you know times were different as composers or as singers. How was the initial period? How difficult it like was it, and how did you guys deal with all the challenges? See, difficulty is a very subjective term. People mostly have their own definitions of what is difficult and what is not difficult. So Harmeet and I, एक और एक ग्यारह का मतलब ही होता है कि जब साथ में होते हैं तो कुछ भी difficult नहीं लगता. हर चीज़
क्या होता है ना कि हर इंसान के, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो हर किसी को ध्यान में रखनी चाहिए, चाहे वो किसी भी प्रोफेशनल फील्ड में हो या वो किसी भी लाइन में हो, कि समय जो होता है हर आदमी का, व्हेन यू बॉर्न देयर इज अ टाइम, एट द टाइम यू आर बॉर्न दैट गवर्न्स योर एंटायर लाइफ. सो देयर आर गोना बी टाइम्स व्हेन टाइम विल बी वेरी फेवरेबल एंड देयर आर गोना बी टाइम्स व्हेन टाइम विल बी एब्सोल्युटली नॉट फेवरेबल. लेट्स नॉट मिस एवर मिस्टेक बाय थिंकिंग दैट इट्स गॉट एनीथिंग टू डू विद योर टैलेंट और विद एनीथिंग ग्रेट दैट यू कैन डू एज अ ह्यूमन बीइंग. ह्यूमन बीइंग्स एक्चुअली आर गवर्न बाय द टाइम. तो इसका एग्जाम्पल है कि बहुत सारे लेजेंड्स हैं जो एक्टिंग की फील्ड में भी हैं, जो म्यूजिक डायरेक्टर भी थे, जिन्होंने 20-20 साल ऐसा हिट काम किया कि लोग दीवाने थे. उसके बाद 10 साल उनके पास काम नहीं था. तो क्या हो गया है? ऐसा तो नहीं ना कि टैलेंट गायब हो गया या काम की शफा चली गई. समय चेंज हो जाता है. सो डिफिकल्ट टाइम हम लोगों ने कभी फील नहीं किया क्योंकि हम दोनों शुरू से बहुत मस्ती करते थे. हमें जब भी मौका मिलता था, हम लोग अगर लगता था कि अभी कुछ करने को नहीं है तो हम कुछ और कर लिया करते थे. हमने आउटडोर की चेन भी लगाई, रेस्टोरेंट भी लगाया. वी नेवर सैट एट होम. हम या तो मस्ती कर रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं, या कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं. यार नींद लगा हुआ है, ट्राइंग टू कॉल पीपल एंड यू नो ही वाज ऑलवेज, उसको सुबह से रात कुछ ना कुछ मार्केटिंग का आइडिया आता रहता है. तो हम लोग ने बहुत इंजॉय करी वो टाइम. और थोड़ी उल्टी थी हमारी स्ट्रगल, जिसको स्ट्रगल बोलते हैं लोग, हम उसको बोलते हैं हमारा लर्निंग फेज थी वो. क्योंकि मोस्टली क्या होता है कि पहले बॉम्बे शहर में आदमी आता है और उसके पास यहाँ रहने खाने पीने के पैसे नहीं होते. फिर वो धीरे धीरे करता करता यहाँ पे एक मन्नत जैसा बंगला बनाता है. करेक्ट. हमारी जर्नी उल्टी थी. हम बहुत वेल्दी परिवार से आए थे और हम आए, हमारा खुद का अपना घर था यहाँ पे, सब कुछ खुद का था. तो अब हम लोग डायरेक्टर के पास जाते थे तो उनको लगता था कि ये दोनों तो मतलब ये लोग तो अब बड़ी बड़ी गाड़ियों में आ रहे हैं तो ये तो मेहनत ही नहीं करेंगे, इनको तो परवाह नहीं है, इनको तो कदर नहीं होगी. तो हम लोग फिर गाड़ियां दूर लगा के हम लोग चल के जाया करते थे डायरेक्टरों के ऑफिस कि हमारी गाड़ी ना दिख जाए. वाओ, आई मीन we can actually just visualize how it must have been for both of you. You know, the struggle was really very different. And podcast ka to beauty ye podcast ki ke aadmi agar imagine kar paaye to you know you merited it well. Wow, kya baat hai, lovely. And as I said in my introduction of yours, that you know you seem to have cracked or tapped the pulse of your audience. Like each time, you know, फिर वो बेबी डॉल हो या चिटियां कलाइयां हो, एंड यू नो हाउ वी हैव एंजॉयड, यू नो एवरीबॉडी हैज एंजॉयड दोस सॉन्ग्स. यू नो पार्टी आपके गानों के बगैर इट्स नॉट कंप्लीट. सो हाउ डिड दैट हैपन? सी अगेन द मैजिक हैपेंस विद टाइम. लाइक मनमीत सेड, समय बलवान होता है. और हम लोग तो वही कहते हैं ना, खड्डा खोद रहे थे लोकंडवाला में, गली गली में, और कहाँ जाके एकदम फावड़ा लगा जमीन के अंदर और वहां से गोल्ड निकला और डायमंड्स निकले. ये वैसी कहानी है हमारी कि हम लोग 14 साल, जैसे राम जी का वनवास था, हम लोगों ने 14 साल 1999 से 2013 तक 14 साल का वनवास किया लोकंडवाला में. और हर किसी से मिले इंडस्ट्री के, हमारे पास डेटा था, 2000 लोगों का डेटा था जिसमें डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर्स, सिंगर्स, फाइनेंसर्स, हर तरीके के लोग थे. और हम सबको सबसे रेगुलर फॉलोअप करते थे, बहुत मेहनत बहुत करते थे. और उसके बाद फिर 14 साल के बाद एकदम से एक दिन हमने गाने बनाते रहे, रिकॉर्डिंग करते रहे, शोज करते रहे, और एक दिन बस गाने हम लोगों को सुनाते रहते थे और लोग ले भी लेते थे. लेकिन वो एक गाना कब स्ट्राइक करता है गोल्ड, वो वाली बात है कि जैसे मैंने बोला गड्ढा खोदते रहते थे और एक दिन गोल्ड का पॉट लग गया हाथ में. तो एक दिन हम लोग थर्सडे को हमें पता लगा कि हमने गाना जो इतने प्रोड्यूसर्स को दिए हुए थे उसमें से एकता कपूर ने गाना रिलीज कर दिया सनी लियोनी के ऊपर. और फ्राइडे मॉर्निंग 11 बजे पता लगा कि बेबी डॉल वर्ल्ड वाइड हिट हो गया है, वायरल हो गया गाना 2013 में. और वो 11 बजे जो सुबह हम लोग उठे एक दिन बॉम्बे में, उसके बाद आज तक हमें मुड़के देखना नहीं पड़ा, ऊपर वाले की कृपा रही. और उसके बाद यू नो द जर्नी गोज ऑन. सो वही वाली बात होती है कि बस ऊपर वाले की कब ब्लेसिंग हो जाती है, और जब ब्लेसिंग होती है तो भगवान देता है तो अच्छे से देता है. So I think this is the time when we can have, you know, both of you or either of you sing a few lines of either Baby Doll or Chittiyan Kalaiya for our listeners and viewers. You're my darling angel, baby, white kalaiya drives me crazy, shiny eyes, you're the light that makes me go hazy, man jaye, when we're shopping karaiya. बन जावे रोमांटिक पिक्चर दिखा दे, रिक्वेस्ट आ भैया वे
चिट्टिया कलाइया वे ओ बेबी तेरी चिट्टिया कलाइया वे चिट्टिया कलाइया वे ओ बीवा तेरी चिट्टिया कलाइया वे और सुने पटोले लखा ऐ तक दिया रेंदिया अखा मैं की दसा पड़ी वे ए जंगर दाए तरफा तेरे हुसन दे कुने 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 दी ओ कुने कुने दी ओ बेबी डॉल तो सोने दी ओ बेबी डॉल तो सोने दी ये दुनिया पित्तल दी ये दुनिया पित्तल दी ओ बेबी डॉल तो सोने दी ओ बेबी डॉल तो सोने दी Wow, thank you. And like I said, like, where will you see, you know, such lovely melodies in, you know, hardcore party numbers or club numbers, you know, that is the charm of, you know, your music. So let's also talk about your lovely, lovely, super hit, you know, chemistry with Kanika Kapoor. कनिका तो हमारी बचपन की फ्रेंड भी है और बहुत अच्छी टैलेंटेड सिंगर है जिनको हमने बहुत सालों से हम ऑब्जर्व कर रहे थे. बट जब ये रागनी एमएमएस के लिए एकता कपूर बना रही थी सनी लियोनी के साथ तो उनको एक अलग आवाज चाहिए थी. तो तब हम लोगों ने उनको फोन लगाया, वो लंदन में रहती थी, और उनको बोला कि आप एक गाना ट्राई करिए, आपकी आवाज हम ट्राई करना चाहते हैं. तो एक बचपन की दोस्ती बिजनेस में बदल गई जब हम लोगों ने उनकी आवाज सुनाई एकता को, उनको बहुत अच्छी लगी और रेस्ट ऐसे से हिस्ट्री. गाना वायरल हो गया, फिर हम लोगों ने काफी शोज भी करे और आज तक हमारा बहुत अच्छा रिलेशन है उनके साथ. तो केमिस्ट्री बहुत वर्क करती है. अगर एक दो दो आर्टिस्ट की अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो, केमिस्ट्री अच्छी हो, हमने जैसे गवाया उनसे एक एक सुर पे, एक एक तरीके से हमने उसको तराशा उस गाने की धुन को, उनकी आवाज को, तो और उन्होंने बहुत अच्छा डिलीवर भी करा, तो वो मिली जुली सरकार जो होती है वो हमेशा काम करती ही करती है. Wow, and like, yeah, as you said that, you know, you guys never looked back because Kanika Kapoor, you know, she became and like a sensation, and she is a sensation today, you know, thanks to those, you know, two, you know, initial hits of her career in Bollywood, Baby Doll, Chittiya Kalaiya, and then, you know, Nacha Farate and the songs that followed. So, wow, that's just amazing. Let's also talk about, you know, some of the life lessons that you, both of you have gathered from your experiences, something for aspiring, you know, artists who are listening to this podcast, something that you could share, you know, something that could be helpful to them. I think very important for every human being is to first be. The first lesson of life is, firstly, you have to be thankful for everything around. That's number one. कुछ भी करने से पहले, you have to realize that हम अपने आप आज यहाँ पे आके ये शर्ट और जीन्स पहन के नहीं बैठ गए. यहाँ तक आने के किसी ना किसी एक मनुष्य का हाथ है, और वो बहुत सारे लोग हैं. Starting from when you're born, एक डॉक्टर होता है, एक नर्स होती है, उसके बाद आपकी माँ होती है. It starts from your mother, you know, from jinjun aapko apni womb mein rakha hai. Everything else is secondary. From there on to your journey, everybody who's met you and helped you come up, he's played a role in your life. Wo bhagwan ke bheje hue log the, wo acche the bure the, usse hamara koi lena dena nahi hai. Wo unki personal problem. Hamare liye unhone kya kiya hai, hamari life mein kya contribute kiya hai, wo zaruri hai. To pehli baat acknowledge karna, aur Almighty को और दुनिया में हर किसी इंसान ने जिसने आपकी मदद की है, आपने कुछ भी कॉन्ट्रीब्यूट किया है, उसको हमेशा याद रखना और हमेशा उसको याद दिलाना कि मुझे याद है कि तूने मेरे लिए किया है. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो लोग सबसे इजीली भूल जाते हैं. और ये हरमीत और मैं शुरू से हम लोग का शुरू से था. इनफैक्ट हमारे पास लिस्ट है उन लोगों की जिन्होंने हमारे को लाइफ में कॉन्ट्रीब्यूट किया, और हम रेगुलर उन लोगों को याद करते हैं, उनसे बात करते हैं, उनको फील कराते हैं. वो कहते हैं यार तुम क्यों उनको बोल रहे हो बार बार. हमने कहा सर बोल रहे हैं क्योंकि हमें पता है ना आपने क्या किया हमारे लिए. आपने तो अपनी जिंदगी के कर्मों में कर्म कर दिया, और आपके लिए वो बड़ी बात थी भी नहीं कि वो एक कर्म था आपके लाखों कर्मों से, वो कर्म हमारे लिए एक बहुत बड़ी चीज देखे गया. सो इट्स इम्पोर्टेंट फॉर पीपल. तुमको बात बताने लायक बात है कि जैसे आपने बोला कि हमारी लाइफ में किसने क्या कॉन्ट्रीब्यूट करा है. एक हमारे जब हमें बॉलीवुड में बॉम्बे में हम किसी को नहीं जानते थे, 1998 की बात है, और हम लोग सोच रहे थे कि म्यूजिक में करियर कैसे बनाए. तो हमने रैंडम टाटा येलो पेजेस से लोगों को फोन करना शुरू कर दिया, और
और वहां से फिर हमें एक पैनरा में एक सरदार जी थे स्टूडियो में, डिम्पी जी, उन्होंने हमें बुला लिया, स्ट्रेंजर थे हम उनके लिए, और बुला के उन्होंने हमें म्यूजिक डायरेक्टर से मिलवाया। तो उनसे हमारा ना लेना था ना देना था, और उन्होंने जब मिलवाया हमें एक म्यूजिक डायरेक्टर से, संजीव श्रीवास्तव और आरडी बर्मन के मैनेजर से, वहां से हमारी जर्नी शुरू हुई। आज हम आपके सामने बैठे हुए, आज जो ब्रांड है मीत ब्रदर्स, तो एक स्ट्रेंजर ने आके हमें सबसे पहले मदद करी, और आज तक हम उनको गिफ्ट भेजते हैं, उनसे उनसे हेलो आई करते हैं। हम उनको सबको याद रखें, उनको याद दिलाएं, ये एक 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 स्टेप होता है। इसके अलावा बाकी स्टेप्स बहुत जरूरी हैं। कि एक चीज हमेशा सबको, दुनिया में आपको सब बोलेंगे कि बहुत कट थ्रोट कॉम्पिटिशन है, आपको आगे बढ़ना है, किसी भी कीमत पे बढ़ना है। ऐसा नहीं है, कॉम्पिटिशन सिर्फ अपने साथ ही होता है। आपको अपने आप को निखारना है, अपने अपने हुनर, अपने टैलेंट को आपने निखारना है लाइफ में। क्योंकि अगर हमने बेबी डॉल जब हिट मारा था, तो अगला गाना हमारा जब चिटिया कलाई आया, तो हमारा कंपटीशन हमसे ही था, खुद से। यू आर योर ओन कंपटीशन, यू हैव टू बेटर योरसेल्फ, यू हैव टू इंट्रोस्पेक्ट एंड यू हैव टू बेटर योर वर्क। आपको अपना पुराना, अगर कोई लॉयर है उसने पुराना केस अगर बड़ा जीता है, तो उसके बाद उसको और केसेस जीतने हैं। अगर सचिन ने 100 मारे हैं, तो उसको और 100-200 मारने हैं। सहवाग ने 200 मारे हैं, तो उसको 300 मारने हैं। तो कर्म चल रहा है नॉन स्टॉप, ये प्रोग्रेशन है लाइफ का। सो यू हैव टू रिमेंबर दैट योर कंपटीशन इज विद योरसेल्फ। तो आगे बढ़ने के लिए अगर स्पीड में किसी के ऊपर पैर रख के छलांग मारोगे, तो बैलेंस गिरेगा और बैलेंस बिगड़ेगा ही ना, क्योंकि पैर सीधा पड़ेगा ही नहीं, आपने किसी के ऊपर से छलांग मारी है। अगर आप अपनी चाल पे चलोगे, तो जहां जाना है वहां एकदम सही सलामत बिना नीस को हर्ट किए पहुंचोगे। ये एक दूसरा लेसन है दैट एवरीबॉडी शुड रिमेंबर। Let's again, you know, get back to some music. Wafa Na Raaz Aayi. We can definitely not, you know, end this lovely conversation without, you know, listening to a few lines of this beautiful song. ये गाना रश्मि विराज जी ने लिखा है, and बहुत beautiful, simple चीज लिखी है, और जुबिन ने बहुत साधारण और beautiful तरीके से गाई है, और कॉम्पिटिशन सबको बहुत अच्छी लग रही है। गाना सब जगह चार्ट्स में नंबर वन पे चल रहा है। सो थैंकफुल टू एवरी लिसनर। रो या हंसो तेरी हरकत पे, या फिर तेरी तारीफ करो, मेरे दिल से तू ऐसे खेल गया, अब जी ना सको मर भी ना सको, तेरी जहर भरी दो आँखों की मुझे चाल समझ में न आई, वफा ना रास आई, तुझे हर जाई, वफा ना रास आई, तुझे हर जाई, सदियों ये जमाना याद करेगा यार तेरी बेवफाई, वफा ना रास आई, तुझे हर जाई। Beautiful. This song is out there on YouTube for everybody to enjoy. So guys, give it all your love. Jade, if you know, we could also understand, you know, your sources of you know, motivation in your life, or koi bhi aisa, you know, koi aisi book ya fir koi aisa insaan ya koi aisa source of motivation raha hai aapki life mein, ya fir recently if you have come across something that has inspired you and something that you could share with us. I think the biggest source of motivation for most of the people is are their parents. हमारे mom dad शुरू से उन्हीं को देख के हम बड़े हुए हैं, तो उनकी वो हमारी mom को बहुत शौक था, उनका शौक पूरा करने के लिए हम लोग एक तरीके से बॉलीवुड में आए, तो एक तो वो मोटिवेशन थी। प्लस मोटिवेशन में आप क्रेडिट सिर्फ एक को ही नहीं दे सकते हो, बिकॉज आपकी फैमिली है, आपके आपके दोस्त हैं जो आपको मोटिवेट करते हैं, आपके सबॉर्डिनेट्स, आपके जो पार्टनर्स हैं जो बिजनेस में, हर एक इंसान जो आपके साथ लगा हुआ है आपकी जिंदगी में, जो आपके लिए खाना बना रहा है वो भी, बिकॉज क्या है कि आप वो अगर आपका मेंटल रहेगा और खुश नहीं रहोगे, तो आप ऐसे गाने बना नहीं सकते। तो हमारा तो तहे दिल से हर एक इंसान को थैंक्स रहता है जो कि हमारी जिंदगी में कुछ एक पार्ट प्ले करते हैं, और किसी ना किसी तरीके से हमारी इच्छा ये रहती है कि हम कहीं ना कहीं जाके उसको थैंक यू करें, उसके लिए कुछ कर सके जिंदगी में। तो ये है हमारी आज की जो फाइनल कल्मिनेशन। How was your experience of being on the podcast? It was great. It was very, very interesting, very different. And I think it's the first interview we've ever given on a podcast.
So you're the first one to actually interview yourself. And very good aura you have. You're very positive. And आपको मैं बताऊँ बहुत interviews दिए सुबह से हमने, लेकिन ये हमारे आखिरी interview में आपने कुछ ऐसे सवाल पूछे, ऐसा लगा कि आप music खुद musician हैं और बहुत अच्छी knowledge है आपकी. जैसे आपने pulse के बारे में बात करी और trend की बात करी. You've got very good knowledge as a music critic. So lovely talking to you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Means a lot. Lots of love.